एक इंसान जैसा दिखने वाला कुत्ता रोज कमाने जाता था। एक दिन रास्ते में उसकी मोटर से टक्कर हो गई और वो सड़क पर दर्द से तड़पता रहा। लोग आते जाते रहे मगर किसी ने उसकी मदद नहीं की। तभी पास से गुजरते दादाजी ने उसे देखा। दादाजी ने बिना डरे उसे उठाया, अपनी पुरानी साइकिल पर लिटाया और तुरंत अस्पताल ले गए। इलाज शुरू हुआ और कुछ दिनों में कुत्ता ठीक हो गया। ठीक होने के बाद उसने दादाजी को गले लगा लिया। दादाजी की दया ने उसकी जिंदगी बदल दी और वो हमेशा उनका शुक्रगुजार रहा। दादा के लिए किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया,